अरे भैया ये क्या सुनी है हमने आपके बारे में, क्या दिल्ली में सबसे सस्ती बाइक है बेच, तो ये क्या ड्रामा लगा रखा है आपने? दिल्ली की गारंटी दे रहा हूँ, मुझसे सस्ती कोई बाइक दे रहे, खुशी टॉयज से सस्ती कोई बाइक दे रहे, तब भी आपके पैसे रिटर्न है। ऐसी कितनी सस्ती दे रहे हो आप गाड़ी? ये लो 3500 रुपए के अंदर बाइक मिल जाएगी, 4500 के अंदर बाइक मिल जाएगी, ये मिल जाएगी 4000 रुपए के अंदर बाइक मिल जाएगी बड़ी बाइक। और इससे बड़ी बाइक लेते हो 24 स्टार्ट के अंदर लेते हो टायर के लाइट के साथ, ये गाड़ी आ जाएगी सिर्फ और सिर्फ 7000 रुपए के अंदर। आओ और गाड़ी ले जाओ।